गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। कंटिन्यू करते हैं कंस्ट्रक्शन, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन। हम पढ़ रहे थे इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ बिल्डिंग, तो इसी को कंटिन्यू करते हैं। आज नेक्स्ट टाइप पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ बिल्डिंग बेस्ड ऑन टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन के बेस पे बिल्डिंग को कितने पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है, आज वो डिस्कस करते हैं। तो नॉर्मली हम देखते हैं तो बिल्डिंग को 5 कैटेगरीज में कैटेगराइज किया गया है ऑन द बेसिस ऑफ कंस्ट्रक्शन, उसके कंस्ट्रक्शन बेस पे। तो वो 5 टाइप कौन कौन से हैं? फायर रेजिस्टिव बिल्डिंग, नॉन कंबशनेबल बिल्डिंग, ऑर्डिनरी बिल्डिंग, हैवी टिम्बर बिल्डिंग्स एंड वुड फ्रेम्ड बिल्डिंग। इन सबको हम डिटेल में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं फायर रेजिस्टिव बिल्डिंग। दिस टाइप ऑफ बिल्डिंग्स आर जनरली हाई राइज्ड। हाई राइज मतलब जिसकी हाइट क्या है, ज़्यादा होती है, यूजुअली मोर देन 75 फीट टॉल, जिसके की नॉर्मली क्या है 75 फीट से ज़्यादा हाइट है किसी भी बिल्डिंग की, उसको हम हाई राइज बिल्डिंग की कैटेगरी में डालते हैं। और वो कैसी होनी चाहिए? फायर रेजिस्टिव बिल्डिंग होनी चाहिए। दे आर कंस्ट्रक्टेड ऑफ कंक्रीट एंड प्रोटेक्टेड स्टील। प्रोटेक्टेड स्टील का मतलब है फायर रेजिस्टिव स्टील, जिसमें कि ऐसा कोट किया गया हो जो कि फायर को रेजिस्ट करता हो, विच आर डिजाइंड टू होल्ड फायर, जो कि क्या है आग को होल्ड करने की क्षमता रखती है, ऐसे डिज़ाइन की जाती है। दिस टाइप ऑफ बिल्डिंग आर जनरली रेजिडेंशियल एंड इंडस्ट्रियल बिल्डिंग। ठीक है, तो नॉर्मली ये कौन सी बिल्डिंग होती है? रेजिडेंशियल और इंडस्ट्रियल बिल्डिंग को ही हम क्या है इसमें रखते हैं। नेक्स्ट है आपका द फायर रेजिस्टेंस इज वैलिड ओनली फॉर अ स्पेसिफिक टाइम। ऐसा नहीं है कि कितने भी घंटे आग लगे और उसको आग ना पकड़े, लेकिन इसकी क्या है रेजिस्टिविटी क्या है, हाई होती है। फायर को रेजिस्ट करने की क्या है, वो कुछ समय के लिए होता है, वो उसको डिले कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि वो फायर कभी पकड़े ही ना। तो ये क्या है, इसको स्पेसिफिक टाइम के लिए किया जाता है। डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ द कंस्ट्रक्शन, तो ये किस पे डिपेंड करता है? कंस्ट्रक्शन पे। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए लेते हैं, अगर इंडस्ट्रियल बिल्डिंग की बात करते हैं तो हम जो एक्सटीरियर वॉल्स होती है वो 3 घंटे तक, 3 आवर्स की क्या है उसकी रेजिस्टिविलिटी होती है। जो आपका स्ट्रक्चरल फ्रेम है उसकी भी 3 आवर्स की देते हैं। फ्लोरिंग और सीलिंग के लिए हम 2 आवर्स की देते हैं। एंड 1.5 क्या है रूफ प्रोटेक्शन। ये कुछ क्राइटेरिया है, ये हम रख सकते हैं जैसे कि इंडस्ट्रियल बिल्डिंग के लिए। नेक्स्ट है आपका, अगर बात करते हैं रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए, तो रेजिडेंशियल के लिए 2 आवर्स का देते हैं हम एक्सटीरियर वॉल और स्ट्रक्चरल फ्रेम के लिए। सीलिंग और रूफ सेपरेशन के लिए भी 2 आवर्स का देते हैं, और 1 आवर का देते हैं सीलिंग और रूफ असेंबली के लिए। It means that according to the time given above, the building is resistant toward fire. इस टाइम तक के लिए वो क्या है, रेजिस्टेंस है। इतना टाइम आपको वहाँ से निकलने के लिए या बिल्डिंग खाली करने के लिए या अपनी जान बचाने के लिए मिल सकता है। एंड आफ्टर द स्पेसिफाइड टाइम इट मस्ट बी सुपरव्यूड बाय द फायर कंट्रोल अथॉरिटी। और उसको क्या है, इतने अगर आप 2 घंटे 3 घंटे बिल्डिंग को रोक सकते हैं, तो उससे पहले क्या है हम क्या है कोई ना कोई इंजीनियरिंग वर्क कर सकते हैं, कोई ना कोई प्रिकॉशंस ले सकते हैं, जिससे कि क्या है आपकी बिल्डिंग बच जाए और कोई भी लॉस, ज़्यादा लॉस होने से बच जाए। नेक्स्ट है आपका नॉन कंबशनेबल बिल्डिंग। दीज बिल्डिंग्स आर जनरली द न्यू बिल्डिंग एंड रीमोड्स ऑफ कमर्शियल स्ट्रक्चर। ये क्या है, कमर्शियल स्ट्रक्चर के लिए बनाई जाती है, जिसमें कि नॉन कंबशनेबल बिल्डिंग आपको बोला जाता है। द walls and roofs are constructed of non combustible material। ऐसा कोई मटेरियल जो कि आग पकड़ता ही ना हो,
कमर्शियल बिल्डिंग इसलिए बनाते हैं क्योंकि उसमें क्या है, डेंसिटी ज़्यादा रहती है लोगों की, तो उसकी क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए क्या है, जो इसकी वॉल्स और रूफ है वो हम कैसे प्रोवाइड करते हैं, जो कि आग ना पकड़े। वॉल्स आर reinforced masonry and the roofs have metallic structural members। तो उससे क्या होगा, ये नॉन कंबस्टिबल में हेल्प करेगा। द टॉप ऑफ द roofs आर कवर्ड विथ लाइट वेट कंक्रीट। और इसमें क्या है, जो टॉप ऑफ द रूफ है वो किससे कवर करेंगे, लाइट वेट मटेरियल्स। प्रोटेक्टेड नॉन कंबस्टिबल एंड अनप्रोटेक्टेड नॉन कंबस्टिबल। इसमें क्या है, प्रोटेक्टेड में क्या है, 1 आवर का टाइम मिलता है हमारे को सारा अपनी प्रोटेक्शन लेने के लिए, जो भी आपने काम करना है, जो बचाव कार्य करना है, चाहे तो आप फायर व एक्सटिंग्विशर की बात करें, चाहे स्पेस को खाली करने की बात करें, उसके लिए क्या है 1 आवर। अनप्रोटेक्टेड क्या है आपका, these buildings are constructed of non-combustible material but these material have no fire resistance। इसका क्या है, इसमें फायर रेजिस्टेंस नहीं दिया गया। जैसे प्रोटेक्टेड में है, हम उसमें इंक्लूड करते हैं क्या, फायर रेजिस्टेंस, लेकिन इसमें क्या है, फायर रेजिस्टेंस नहीं दिया जाता है, लेकिन ये क्या है, नॉन कंबस्टिबल मटेरियल से बनाई जाती है। उसके बाद आता है आपका ऑर्डिनरी बिल्डिंग्स। ऑर्डिनरी बिल्डिंग, ऑर्डिनरी नाम से ही पता लग रहा है। दीज बिल्डिंग्स में बी ऑफ ओल्ड और न्यूअर कंस्ट्रक्शंस, दे हैव नॉन कंबस्टिबल वॉल्स एंड वुडन फ्लोर्स। इसमें क्या है, ऑर्डिनरी क्या है आपका, बिल्डिंग है जिसमें कि आपके नॉन कंबस्टिबल वॉल्स है। वॉल्स क्या है, जिसमें कि जो कि आग ना पकड़े, लेकिन क्या है, जो आपके फ्लोर्स है वो वुडन है। और वुड क्या है आपका, वुड क्या है, रेजिस्टेंस नहीं करता है फायर को। ओल्डर कंस्ट्रक्शंस में हैव unreinforced masonry and have conventionally framed floor, while newer house have lightweight roof system supported by RCC masonry or tilt slab। जो पुरानी जो कंस्ट्रक्शन है उसमें क्या है, रेनफोर्समेंट नहीं भी हो सकता है, ओके, और क्या है, वो फ्लेमेबल और अनफ्लेमेबल हो सकता है। लेकिन जो न्यू है वो क्या है, लाइट वेट कंक्रीट से होता है और आरसीसी मतलब रेनफोर्समेंट की जाती है, और उसमें टिल्ट किया जाता है स्लैब को, या फिर रेनफोर्समेंट किया जाता है, जिससे कि वो क्या है, उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाती है। द वॉल्स ऑफ द रोप्स आर 1 आवर फायर प्रोटेक्टेड। तो जो नॉर्मली है 1 आवर फायर प्रोटेक्टेड, 1 घंटे तक क्या है, फायर से प्रोटेक्टेड रह सकती है। नेक्स्ट, ordinary buildings are of the other type also, which is unprotected combustible. Walls are of wooden roofs and the floor assembly is not protected against fire। क्या है, दूसरा टाइप भी होता है जिसमें कि अनप्रोटेक्टेड होती है, वुडन रूफ्स होते हैं, और क्या है जिसको कि फायर के लिए रेजिस्टेंस नहीं होता है। तो ये भी क्या है, एक ओल्ड कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। और ऑर्डिनरी बिल्डिंग्स में स्पेसिफिकेशन अगर बात करते हैं आपके, दीज बिल्डिंग्स आर फ्रिक्वेंटली फाउंड इन वेयर हाउसेस डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ ओल्डर सिटी। वेयर हाउसेज होते हैं जो पुराने जो शहर या टाउन में, वहाँ पे ये सारी इस टाइप की कंस्ट्रक्शन देखी जाती है, लकड़ी की होती है और जिसकी फ्लोरिंग वगैरह। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 2 आवर एक्सटर्नल वॉल का क्या है, रेजिस्टेंस होता है
नो फायर रेजिस्टेंस टू स्ट्रक्चरल फ्रेम, फ्लोर, सीलिंग और रूफ्स के लिए कोई भी फायर रेजिस्टेंस का नहीं होता है। नेक्स्ट है आपका हैवी टिम्बर। हैवी टिम्बर, टिम्बर मतलब वुड। These buildings were most commonly built before 1960 when bolts and metal plates were used as connectors। ऐसे बिल्डिंग्स क्या है 1960 से टाइम पे बनाया जाता था, जबकि इनको कनेक्ट करने के लिए क्या है बोल्ट्स और क्या है मेटल प्लेट्स का यूज़ किया जाता था। उस समय पे क्या है ये हैवी जो टिम्बर है वो यूज़ करते थे, लार्ज डायमेंशंस की जो फ्रेम्स है वो यूज़ होती थी। इट यूटिलाइजेस लार्ज डायमेंशन structural members and in interior elements. These buildings hold up well under fire condition। इनमें फायर कंडीशन के लिए थोड़ा सा अच्छा काम किया जाता था, क्योंकि ये लार्ज इन साइज होता था तो ये इतने जल्दी से फेलियर नहीं होता था इसमें, क्योंकि इसकी जो डायमेंशंस होती है वो ज़्यादा होती थी। इट इज़ critical that as these buildings are often poorly maintained and have termites, the weathering issues contributes an earlier than expected collapse। इसमें क्या होता था कि इसकी बहुत बुरी कंडीशंस हो जाती होती थी, क्योंकि इसमें मेंटेनेंस अच्छी नहीं होती थी और क्या है दीमक वगैरह लगे होते थे। वेदरिंग एजेंसीज क्या है कि जैसे कहीं से पानी वगैरह गिर रहा है लकड़ी में तो क्या है ख़राब हो जाएगी, तो इसके कारण क्या है इसकी लाइफ क्या है जो होती थी उससे पहले ही ये क्या है फेलियर हो जाता था, ये क्या है डिस्ट्रॉय हो जाती होती थी। टू क्वालिफाई द स्ट्रक्चर ऑल वुडन मेंबर्स मस्ट हैव अ मिनिमम नॉमिनल डायमेंशंस ऑफ 8 इंचेस। क्या है 8 इंचेस क्या है डायमेंशन रख लिया था नॉमिनल डायमेंशन, तो ताकि वो क्या है स्ट्रक्चर क्या है सस्टेन कर सके और फेलियर ना हो। उसके बाद है वुडन फ्रेम्ड। जो आपकी वुडन फ्रेम के जो स्ट्रक्चर्स बनाए से थे, हमने अभी ड्राइंग भी चेक की थी, एक पिक्चर चेक की थी वुडन फ्रेम की, उस टाइप के स्ट्रक्चर्स। दिस टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन इज फाउंड इन मैनी मॉडर्न होम्स। जो आपके मॉडर्न होम्स हैं वुडन फ्रेम से फार्म हाउसेज वगैरह बनाए जाते हैं वहाँ पे पाई जाती है। द वॉल्स एंड roofs आर मेड ऑफ combustible मटेरियल, मोस्ट कॉमनली वुड। इसमें क्या है वॉल्स और जो आपका रूफ है वो कंबस्टिबल मटेरियल से बनाया जाता है। फॉर एग्जांपल आपका वुड से बनाई जाती है। इट हैज़ अ फ्यू नेगेटिव करेक्टरिस्टिक्स। इसकी कुछ नेगेटिव करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, कुछ ड्रॉबैक्स होती हैं। फॉर एग्जांपल हाई रेजिस्टेंस टू पुअर रेजिस्टेंस टू फायर है आपका। इसमें ये फायर को बड़ी जल्दी से कैच कर लेते हैं, तो रेजिस्टेंस टू फायर इसका बहुत पुअर है क्योंकि ये लकड़ी से बनी होती है। नॉट स्ट्रॉन्ग एनफ टू रेजिस्ट मेजर विंड इवेंट्स सच एज टॉर्नेडोज या सुनामीज होगी। तो इन सब टॉर्नेडो है, सुनामी है, बड़े बड़े तूफान हैं, उसको रेजिस्ट नहीं कर पाता है ये। तो ये भी क्या है इसमें ये ड्रॉबैक है। कुछ फ्रेम्स बनाई जाती है जिसको कि हमने अलग अलग नाम दिए हैं, जो कि यूज़ करते हैं वुडन या फ्रेम्ड स्ट्रक्चर में। फॉर एग्जांपल स्टड्स है, जॉइस्ट है, राफ्टर है। तो स्टड क्या होता है अ वर्टिकल, स्टड किसको बोलते हैं स्टड्स आर वर्टिकल वुडन मेंबर विद इन द वॉल। जो वॉल के साथ वर्टिकल जो वुडन मेंबर लगेगा उसको क्या नाम दिया है हमने स्टड नाम दिया है। स्टड STUT स्टड्स। Joist JOIST joists are the horizontal wooden beam
दैट सपोर्ट द रूफ, जो आपके रूफ को सपोर्ट करती है हॉरिजॉन्टल बीम वुडन की, उसको हमने क्या बोला है, जॉइस्ट बोला है। नेक्स्ट वन इज राफ्टर्स। राफ्टर्स आर द स्लोपिंग वुडन बीम्स, जो आपके जॉइस्ट के साथ में भी कई बार लगे होते हैं और उसके नीचे लगे होते हैं, जो हॉरिजॉन्टल स्लोपिंग बीम्स होती हैं। जो हॉरिजॉन्टल बीम है आपकी जॉइस्ट है, उससे स्लोप में लगे होते हैं साइड में, तो उसको क्या बोलते हैं, स्लोपिंग बीम्स, जो कि किसको, आपके रूफ को ही सपोर्ट करते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं जो कि हम फ्रेम स्ट्रक्चर में यूज़ करते हैं। इट ऑल्सो हैज़ प्रोटेक्टेड वुडन फ्रेम एंड अनप्रोटेक्टेड वुडन फ्रेम्स। इसमें प्रोटेक्टेड और अनप्रोटेक्टेड वुडन फ्रेम्स भी होते हैं। प्रोटेक्टेड वुडन फ्रेम्स कौन से हैं, उसमें क्या है, रेजिस्टेंस टू फायर क्या होती है, 1 आवर्स की होती है। एक्सटर्नल वॉल, स्ट्रक्चरल फ्रेम या सीलिंग, रूफ, फ्लोर की बात करें तो 1 आवर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। अनप्रोटेक्टेड में क्या है, इसमें फायर के लिए कोई रेजिस्टेंस नहीं दिया जाता है और ये इजीली फायर कैच कर सकता है। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं, स्टील फ्रेम्स या फिर स्टील रॉड प्रोवाइड की गई है, ताकि स्टील क्या है, उसका टेम्परेचर हाई इतनी जल्दी क्या है, आपका फायर कैच नहीं करता है। तो ये क्या रेजिस्टेंस है। आप देख सकते हैं, हैंस टू कंस्ट्रक्ट एनी स्ट्रक्चर, फर्स्ट अटेन नॉलेज अबाउट द टाइप you are going to construct and also its safety measures। तो किसी भी स्ट्रक्चर को बनाने से पहले उसके बारे में पता कर लो कि कौन सा स्ट्रक्चर बनाना है, हमें किस टाइप की डिमांड्स हैं और उस हमने क्या है, उसकी सेफ्टी फीचर्स क्या रखने हैं। ओके, फिर आप चूज़ कर सकते हो कौन से मेथड से आपने कंस्ट्रक्शन करना है। ओके, थैंक यू।